गर्मी का मौसम आ गया है, धूप के दिन भी शुरू हो गए। प्यास ऐसी कि बार बार पानी पीने के बाद फिर प्यास लग जाती है। तो बराए मेहरबानी अपने घर की छत पर पंछियों के लिए पानी रख दें, ताकि वो भी अपनी प्यास बुझाकर अपनी जान बचा सके। क्योंकि हम किसी का बुरा करें क्या फर्क पड़ता है, हम किसी का बुरा करें क्या फर्क पड़ता है, लेकिन हम किसी का अच्छा करें बहुत फर्क पड़ता है। अगर वीडियो से सहमत हैं तो शेयर जरूर करें।